दोस्तों, मैं अरविंद कुमार। मेरे YouTube चैनल LED बॉय में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि रेलगाड़ियों की पटरियों के बीच खाली जगह क्यों होती है। दोस्तों, जो रेलगाड़ी होती है उस जो पटरी पे चलती है उस जगह पे देखिएगा दोस्तों, खाली जगह छोड़ी जाती है। तो वो जो खाली जगह होती है वो क्यों होती है, क्यों छोड़ी जाती है, उसका कारण, छोड़ने का मेन रीज़न क्या है, वो किस कारण से छोड़ा जाता है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे, पूरा जानकारी देंगे दोस्तों। तो इसलिए इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत मेहनत से बनती है और मेहनत का फल मीठा होता है, हम लोग जानते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं कि रेल की पटरियों के बीच खाली स्थान क्यों होती है, खाली जगह क्यों होती है। तो बिना देर किए हुए चलते हैं दोस्तों इस वीडियो की ओर। तो दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि गर्मी जब लगती है तो हर चीज़ का डेंसिटी जो होता है, मतलब बढ़ने की जो क्षमता होती है वो ज़्यादा होती है, मतलब फैलने की क्षमता ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, गर्मियों के दिन में लोहे होते हैं वो गर्म हो जाते हैं और उस पर जो रेलगाड़ी चलती है तो वो प्रसार होने की आशंका ज़्यादा होती है, मतलब फैलने की आशंका ज़्यादा होती है। तो अगर उसमें गैपिंग नहीं रहेगा, मतलब क्लोज रहेगा, तो वो फैल नहीं सकता। इस कारण से रेल की जो पटरी होती है वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी। इसलिए हमारे वैज्ञानिक ने दिमाग लगाया है कि रेलों के बीच, ट्रैक के बीच जब खाली स्थान छोड़ा जाए, ताकि तापमान में अगर वृद्धि हो तो अगर रेल का पटरी फैले तो उसके बीच में खाली जगह हो, फैलने की खाली जगह हो, ताकि हमारा रेल का जो ट्रैक है वो सीधा रह सके, टेढ़ी मेढ़ी नहीं हो सके। टेढ़ी मेढ़ी तब होगा जब रेल की पटरियों के बीच गैप नहीं होगा, तब हमारे ट्रैक टेढ़े होंगे। लेकिन जब रेल की पटरियों के बीच गैपिंग ज़्यादा होगी तो इसमें सब समान दर से फैलेगा, जगह सबको फैलने का समान दर मिलेगा। तो इसलिए हमारे रेलगाड़ियों के ट्रैक जो होते हैं उसमें खाली स्थान होती है दोस्तों। तो दोस्तों, आपको समझ आ गई होगी कि हमारे रेलगाड़ियों की ट्रैक में खाली स्थान क्यों होती है। क्योंकि गर्मियों के दिन में लोहे फैलते हैं, क्योंकि ट्रेन का वज़न बहुत ज़्यादा होता है, उसमें ट्रैक में रेलगाड़ी दौड़ती है दोस्तों, जिसके कारण लोहे में खिंचाव आती है, फैलती है। तो जैसे हम लोग तन्यता पढ़े हैं दोस्तों, हाँ, आघातवर्धी नेता पढ़े हैं। तो ट्रेन जो है पटरी पर जो चलती है तो आघात ही करती है, क्योंकि उस पर चलती है तो मतलब फैल सकता है वो, इसलिए उसमें खाली जगह दिया गया है, ताकि अगर फैले भी तो उसमें इतना खाली जगह दिया है कि वो पूरा भर ना जाए, नहीं भर सकेगा, उतना वो फैलेगा ही नहीं जो उतना भरेगा, इसलिए उसमें ज़्यादा गैपिंग दिया गया है। तो दोस्तों, आपको समझ आ गई होगी कि ट्रेन के बीच खाली जगह क्यों होती है। तो दोस्तों, वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू। आज यहीं तक दोस्तों।